नमस्कार प्रिय विद्यार्थियों, आज हम प्रकृति के चितेरे कवि सुमित्रा नंदन पंत द्वारा रचित कविता नौका विहार का रसास्वादन करेंगे और इसके भाव को हृदयंगम करेंगे। कविवर पंत ने गर्मियों में नौका लेकर गंगा में विचरण करते समय उनके मन में जो भाव आए उसका बड़ा मनोहारी वर्णन किया है और वे इस जीवन काल को भी एक नौका विहार मानते हैं जीवन रूपी धारा में। वे लिखते हैं, शांत स्निग्ध ज्योत्स्ना उज्ज्वल अपलक अनंत नीरव भूतल शैकत शैया पर दुग्ध धवल तनवंगी गंगा ग्रीष्म विरल लेटी है श्रांत क्लांत निश्चल। चारों तरफ शांति छाई हुई है, स्निग्ध कोमलता, शांत और कोमलता से युक्त उज्जवल चांदनी चारों ओर बिखरी हुई है। अपलक अनंत, यह आकाश अपलक बिना पलके झपकाए टकटकी बांध करके इस नीरव भूतल को निहार रहा है। शैकत सैया पर दुग्ध धवल, और बालुकामय शैया पर, बालुकामय रेत के बीच में जो गंगा बह रही है, ऐसा लग रहा है कि बालुकामय शैया पर दुग्ध के समान धवल वर्णा कोमल तनवांगी गंगा गर्मी के कारण व्यथित लेटी है श्रांत क्लांत निश्चल, थकी हुई उदास और निश्चल हिले डुले बिना सो रही है। आगे कवि लिखते हैं, तापस बाला गंगा निर्मल, ये गंगा तपस्विनी बाला लग रही है। शशि मुख से दीपित मृदु करत, गंगा में चंद्रमा का जो बिंब पड़ रहा है ऐसा लग रहा है ये शशि रूपी मुख में, और गंगा की जो लहरें हैं चमक रही है तो ऐसा लग रहा है शशि रूपी मुख से दीप्त है ये गंगा, और कोमल कोमल लहरें उसके कोमल कोमल करतल है, लहरें उन पर कोमल कुंतल। इसी प्रकार से जो छोटी छोटी लहरें बह रही है ऐसा लग रहा है वे उसके हृदय पर फैले हुए कोमल केश है। गोरी अंगों पर सिहर सिहर लहराता तार तरल सुंदर चंचल अंचल सा नीलांबर। उस गंगा में नीले नीले आकाश का जो प्रतिबिंब दिखाई दे रहा है तारों से जड़ा हुआ, ऐसा लग रहा है जैसे उसके गोरे अंगों पर सिहर सिहर कर कांपता हुआ सा तारों के कारण तरल, तारों से जड़ित सुंदर चंचल आंचल की तरह नीला आकाश प्रतीत हो रहा है। साड़ी की सुगुड़न सी जिस पर शशि की रेशमी विभा से भर सिमटी है वर्तुल मृदुल लहर, और उस बहती हुई गंगा में जो पतली पतली लहरें उठ रही है, पतली पतली तरंगें उठ रही है, उस पर जब चंद्रमा का प्रकाश पड़ता है और आकाश का प्रतिबिंब दिखाई देता है तो ऐसा लग रहा है कि ये नीला नीली साड़ी है, नीला आंचल है, इस पे साड़ी की सिकुड़न सी जिस पर, इस पर साड़ी की सिकुड़न की तरह शशि की रेशमी विभा से भर, चंद्रमा की रेशमी आभा से भर करके सिमटी है वर्तुल मृदुल लहर, गोलाकार कोमल कोमल लहरें सिमटी हुई है। यानी उस गंगा पर जो छोटी छोटी लहरें प्रभावित हो रही है ऐसा लग रहा है वो गंगा की साड़ी की सिकुड़न है। चांदनी रात का प्रथम प्रहर, अब कवि आगे कहते हैं कि समय लगभग चांदनी रात का पहला प्रहर था। हम चले नाव लेकर सत्वर, हम तत्काल शीघ्रता से नाव लेकर रवाना हुए। सिकता की सस्मित सीपी पर मोती की ज्योत्स्ना रही विचर। जो बालुका में रेत है, बालुका में रेत उस रात में चंद्रमा में चमकती हुई ऐसी प्रतीत हो रही है जैसे सस्मित सीपिया हो, मुस्कुराती हुई सीपिया हो, और उसके भीतर मोती की ज्योत्स्ना रही विचर, मोतियों की ज्योत्स्ना, मोती की चमक, मोती की आभा विचरण कर रही थी। लो पाले चढ़ी उठा लंगर, अब जैसे ही नावें रवाना हुई पाल चढ़ाई गई, लंगर खोला गया, लंगर उठाया गया। लो पाले चढ़ी उठा लंगर, मृदु मंद मंद मंथर मंथर लघु तरणी हंसनी सी सुंदर तिर रही खोल पालों के पर। अब जो है वो नौका आगे बढ़ रही है तो कवि कह रहे हैं, मृदु मंद मंद मंथर मंथर, धीमे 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 आहिस्ता आहिस्ता मंथर गति से लघु तरणी, वो छोटी नौका हंसनी सी सुंदर हंसनी की तरह तिर रही खोल पालों के पर, अपने पाल रूपी पंखों को खोल करके तैर रही है। निश्चल जल के सुचित दर्पण पर बिंबित हो रजत पुलिन निर्भर, दूरे ऊंची लगते क्षण भर। अब जब वो नदी में नाव आगे बढ़ रही है तो चांदी से चमकते हुए जो उसके दोनों किनारे हैं वो उस निश्चल जल के
शुद्ध दर्पण में, पवित्र दर्पण में दोहरे ऊंचे लगने लगते हैं। नदी के जल के किनारे जो किनारे हैं, वो किनारे जितने ऊंचे हैं उतना ही उसके अंदर प्रतिबिंब भी दिखाई देता है, तो वो दोहरे ऊंचे लगने लगते हैं। आगे कवि उस नदी में समीपी काला कांकर का राजभवन है, उसका प्रतिबिंब दिख रहा है, तो कवि कह रहे हैं काला कांकर का राजभवन सोया जल में निश्चिंत भ्रमण। काला कांकर का जो राजभवन है वो इस जल में शांत भाव से सो रहा है। पलकों में वैभव स्वप्न सघन, पलकों में वैभव स्वप्न सघन, उसकी पलकों में अपने पुराने वैभव के, पुराने अभ्युदय के, पुराने उत्थान के सपने आज भी तैर रहे हैं। नौका से उठती जल हिलोर, हिल पड़ते नभ के ओर छोर। कवि जब नौका चला रहे हैं तो नौका से जो जल की हिलोरें उठ रही है, उन हिलोरों में आकाश के छोर, आकाश के किनारे हिलते हुए प्रतीत हो रहे हैं, और आकाश में स्थित तारों का जो प्रतिबिंब पानी में दिख रहा है, ऐसा लग रहा है विस्फारित नयनों से निश्चल कुछ खोज रहे चल तारक दल। ये चंचल तारों के दल, तारों के समूह फटी फटी आंखों से, चकित आंखों से, विस्मित आंखों से कुछ खोज रहे हो, मानो ज्योतित कर नभ कांत स्थल। उस प्रकार तारों से जड़ित आकाश का प्रतिबिंब पानी में भी दिख रहा है। ऐसा लग रहा है कि नभ के अंतस्थल को प्रकाशित करके विस्फारित आंखों से ये तारक दल कुछ खोज रहे हैं, जिनके लघु दीपों को चंचल अंचल की ओट की अविरल फिरती लहरें लुक छिप पल पल। अब वो तारों के बिंब उस नदी में भी दिख रहे थे। ऐसा लग रहा है कि जिनके लघु दीपों को चंचल अंचल की ओट किए अविरल, यानी नदी की जो लहरें हैं, नदी की जो तरंगे हैं, वो तो एक तरह का आंचल है, और दीपक, तारों के जो प्रतिबिंब है वो दीपक है। ऐसा लग रहा है कि इन दीपकों को अपने आंचल की ओट में लहरें फिरती लुक छिप पल पल, लहरें अपने आंचल की ओट में छिपा करके आगे बढ़ रही है। सामने शुक्र की छवि झलमल, आकाश में जो शुक्र तारा चमक रहा है, वो शुक्र तारे का प्रतिबिंब पानी में दिखता है। ऐसा लग रहा है कि सामने शुक्र की छवि झलमल, पैरती परीसी जल में कल। उस शुक्र तारे का बिंब पानी में दिख रहा है, और पानी की तरंगे चलायमान है, चल रही है, तो ऐसा लग रहा है जैसे कोई परी तैर रही हो। रूपले कचों में हो जल, और वो शुक्र की जो है स्वर्णिम रंग के जो बाल है, या शुक्र तारे का जो बिंब पानी में दिख रहा है, ऐसा लग रहा है जैसे रूपले बालों में ओझल हो रहा है। लहरों के घूंघट से झुक झुक दशमी का शशि मुख, दशमी का चंद्रमा है आकाश में, और दशमी का चंद्रमा पानी में कभी दिखाई देता है, कभी लुप्त हो जाता है। तो ऐसा लग रहा है कि लहर रूपी घूंघट से दशमी का जो चंद्रमा है वो अपने तिरछे मुंह से दिखलाता मुग्धा सा रुख, अपने तिरछे मुख को मुग्धा नायिका की तरह दिखा रहा है। जैसे कोई मुग्धा नायिका नायक को निहारती है और घूंघट को थोड़ा से खिसका करके नायक को देखती है, उसी प्रकार चंद्रमा, दशमी का चंद्रमा ऐसा लग रहा है जैसे घूंघट की ओट से अपने प्रियतम को निहार रहा है। अब पहुंची चपला बीच धार, धीमे धीमे वो नाव बीच धारा में पहुंच गई है। छिप गया चांदनी का कगार, अब चांदनी का किनारा दूर हो गया है। दो बाहों से दूरस्थ तीर, धारा का कृष्ण कोमल शरीर। अब वो किनारे दूर दिख रहे हैं, तो ऐसा लग रहा है कि वो दो किनारे, दो बाहु हैं, दो भुजाएं हैं, और ये धारा है, इसका शरीर कृष्ण और कोमल दुबला पतला है। आलिंगन करने को दे, जैसे कोई नायक कृष्ण का है, नायिका को अपने आलिंगन में लेना चाहता है, उसी प्रकार ये दोनों किनारे हैं, वो नायक की दोनों बाहुएं हैं, दोनों भुजाएं हैं, और ये धारा है, ये कृष्ण का है, नायिका है। इसका आलिंगन करने को वो भुजाएं अधीर है। अति दूर क्षितिज पर विटपमाल लगती भ्रू रेखा सी अराल। दूर वृक्षों की पंक्तियां जो दिखाई दे रही है किनारे से बहुत दूर क्षितिज की ओर, वो ऐसा लग रहा है लगती भ्रू रेखा सी अराल, भौं की तरह दिखाई देती है, भौं की रेखा की तरह। यानी ये वृक्ष जो है जो क्षितिज की ओर दिखाई दे रहे हैं, वो इस गंगा रूपी नायिका की भौं महसूस हो रही है। कवि कह रहा है अपलक नभ नील नयन विशाल, और ये बिना पलक झपकाए जो आकाश है, विशाल आकाश, वो विशाल नेत्र की तरह प्रतीत हो रहा है। माँ के उरु पर शिशु सा समीप सोया धारा में एक द्वीप, बीच में एक द्वीप आता है। तो कवि कह रहे हैं कि ये द्वीप नदी में ऐसा सुशोभित हो रहा है जैसे माँ के वक्षस्थल पर, माँ की छाती पर उसका शिशु सोया हुआ हो। उर्मिल प्रवाह को कर प्रतीक, ये द्वीप तरंगों के, जल की लहरों के प्रवाह को
विपरीत कर देता है, प्रतीप कर देता है, उल्टा कर देता है। उस नदी के ऊपर एक पक्षी उड़ रहा है। कवि कह रहा है यह कौन विहग क्या विकल को, ये कौन पक्षी है? चकवा है क्या? उड़ता हरने निज विरह शोक, जो अपने विरह शोक को हरने के लिए उड़ रहा है। चकवा चकवी से बिछड़ जाता है। अब जब पानी के ऊपर उड़ता है तो उसको अपना प्रतिबिंब दिखाई देता है और उसे ये महसूस होता है कि यह मेरी बिछड़ी हुई चकवी है। तो कवि कह रहा है कि यह कौन विहग क्या विकल को, उड़ता हरने निज विरह शोक, छाया की कोकी को बिलो, छाया रूपी अपनी चकवी को देख करके उड़ रहा है। पतवार घुमा अब प्रतन उभार, आगे बढ़ने के बाद कवि ने पतवार घुमाया, अब प्रतन उभार हल्के भार के कारण नौका घूमी विपरीत धार, नौका धारा के विपरीत घूमी। अब आगे कवि कह रहा है कि डांडो के चल करतल पसार, भर भर मुक्ता फर फैन स्वार, बिखराती जल में तार हार। अब उस पतवार से, उन डांडों से जो कवि जोर लगा रहा है उस नौका को वापस किनारे की ओर लाने के लिए, तो कवि कह रहा है कि डांडो के चल करतल पसार, डांडो के चंचल करतलों को पसार करके और उसमें मुक्ता फल, मोती रूपी फल, झाग और मोती भर भर के बिखराती जल में तार हार। ऐसा लग रहा है जैसे मोतियों के हार बिखेर रही है उस जल में वह नौका। चांदी के सापों सी रलमल, नाचती रश्मियां जल में कल, उस चंचल जल में जो चांदनी और तारों की आभा दिखाई दे रही है, तो छोटी छोटी लहरें ऐसी लग रही है जैसे चांदी के सांप हो, चांदी के सांपों सी रलमल, नाचती रश्मियां जल में कल, उस चंचल जल में सांपों की, चांदी के सांपों की तरह रेंग रही है रश्मियां, रेखाओं से तरल सरल, कभी वो तरल, कभी सरल, कभी टेढ़ी मेढ़ी, कभी सीधी रेखाओं में खिंचती है। लहरों की लतिकाओं में खिल सो सो शशि सो सो झिलमिल, उन लहरों में जो आकाश का प्रतिबिंब दिखाई दे रहा है, जिसमें चंद्रमा तारे सब दिखाई दे रहे हैं। ऐसा लग रहा है कि लहर रूपी लतिकाओं में सैकड़ों सैकड़ों चंद्रमा, सैकड़ों सैकड़ों नक्षत्र तारे झिलमिला रहे हैं। फैले फूले जल में फैनिल, उस झाग जल में फैले हुए फूले हुए। अब उथला सरिता का प्रवाह, अब नाव जब नदी के किनारे आ गई तो कभी कह रहे अब उथला सरिता का प्रवाह, अब नदी का प्रवाह उथला हो गया है, थोड़ा कम गहरा हो गया है। लग्गी से ले ले सहज नाल था हम, अब हमने अपनी लग्गी की सहायता से उसकी पानी की था गहराई नापते हुए हम बड़े घाट को सहुत्साह, हम उत्साहपूर्वक घाट की ओर बढ़ने लगे। अब जब घाट की ओर बढ़ने लगे तो कवि के मन में विचार आया, जो जो लगती है नाव पार उर्मे आलोकित शत विचार, जैसे जैसे नाव पार लग रही है हृदय में सौ सौ विचार उमड़ रहे हैं, प्रकाशित हो रहे हैं। इस धारा सा ही जग का क्रम, इस धारा की तरह इस संसार का क्रम है। शाश्वत इस जीवन का उद्गम, जीवन का उद्गम, जीवन का उद्गम शाश्वत और सनातन है। शाश्वत है गति, शाश्वत संगम, यह गति भी शाश्वत है, सनातन है, यह संगम भी शाश्वत है, सनातन है। शाश्वत नभ का नीला विकास, ये आकाश की नीलिमा, नीलापन, ये शाश्वत है। शाश्वत शशि का यह अर्जत हास और चंद्रमा का चमकना भी शाश्वत है। शाश्वत लघु लहरों का विलास, छोटी छोटी लहरों का जो सौंदर्य है वह भी शाश्वत है। हे जग जीवन के कर्णधार, चिर जन्म मरण के आर पार, शाश्वत जीवनों का विहार। हे जग रूपी जीवन के कर्णधार परमात्मा, जन्म मरण के आर पार ये जीवन रूपी नौका का विहार भी शाश्वत है। कहने का अर्थ है कि जैसे पानी तो आगे बढ़ता है और नया पानी चलता रहता है, उसी प्रकार जीवन धारा में पुराने लोग जाते रहेंगे, नए आते रहेंगे। हे जग जीवन के कर्णधार, चिर जन्म मरण के आर पार, शाश्वत जीवन नौका विहार, जीवन रूपी नौका का विहार शाश्वत है। मैं भूल गया अस्तित्व ज्ञान, मैं अपने अस्तित्व ज्ञान को भूल गया था। जीवन का यह शाश्वत प्रमाण, ये जीवन का शाश्वत प्रमाण है। करता मुझको अमरत्व दान, जो मुझको अमरता प्रदान कर रहा है। इस प्रकार इस कविता में कवि ने जीवन को भी नौका विहार से जोड़ा। कविता ने प्रकृति के सारे बिंबों को जीवन से जोड़ते हुए एक अद्भुत कविता लिखी है। यह कविता मानवीकरण का भी एक श्रेष्ठ उदाहरण है। निस्संदेह प्रकृति के चितेरे पंथ की यह कविता पठनीय है और हृदय में
इसका आनंद लेना चाहिए, इसे रसास्वादित करना चाहिए। धन्यवाद, नमस्कार।